आज क्यों ना अपन अपनी कैंपर के अंदर लगा दे ट्रैक्टर के टायर। अरे खतरनाक लगेगी वो यार, बड़ी बड़ी गाड़ी। तू बता कैसी लगेगी? मॉन्स्टर X2 लगेगी वो तो। कैसी लगेगी बताओ? बड़ी वाली मॉन्स्टर लगेगी। तो चलो आज एक काम करते हैं, कैंपर के अंदर लगाएंगे ट्रैक्टर के। खराब मत करो, रोज काम में आते हो। निकालो निकालो कैंपर बाहर निकालो। ट्रैक्टर के टायर इतने बड़े। लाओ गेट वगैरह सारी चीजें लगाओ, पाने वाने। अरे जाओ सरना पूछा एक जाट पूरा समाट कई आके कान जे भूखे से जरूर मैं हंडया।